जय श्री राम, हर हर महादेव एवरीवन। मेरा नाम है राहुल चौधरी। मैं कर रहा हूँ ऑल इंडिया ट्रैवल 12 ज्योतिर्लिंग 4 धाम की यात्रा। और मैं हूँ अभी पंच केदारों में से दूसरे केदार श्री मधुमेश्वर महादेव के मंदिर के सामने। आप देख सकते हो, दर्शन कर लिए, बहुत अच्छे दर्शन हो चुके हैं। मेरे पंच केदार कंप्लीट हो चुके हैं। तो अभी यहाँ पे हमने जो है मधुमेश्वर महादेव के दर्शन कर लिए हैं और ऊपर बूढ़ा महादेव जो है मधुमेश्वर के भी दर्शन कर लिए हैं। वहाँ पर ऊपर चढ़ के आए और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था ऊपर और बहुत ही अद्भुत दर्शन हो चुके हैं। और अगर आपको पूरा ब्लॉग देखना है तो मेरे YouTube चैनल भ्रमणकारी परिंदा को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे Instagram एंड Facebook को फॉलो कीजिए। और कमेंट में एक बार हर हर महादेव जरूर लिखना। हर हर महादेव, जय श्री राम, हर हर महादेव।